055 वाला बोर्ड है, ब्रांड न्यू बोर्ड है। उसके अंदर मैं कुछ चेंज करने वाला हूँ। देखते हैं चेंज करने के बाद क्या होता है। ये सब ट्रांजिस्टर दिख रहे हैं काले कलर के, ये सब ट्रांजिस्टर सब मैं चेंज कर दूंगा और हाई पावर वाले ट्रांजिस्टर डाल दूँगा सेम वैल्यू वाले। और ये सब ट्रांजिस्टर भी मैं ट्राई करूँगा चेंज करने के लिए। देखते हैं क्या होता है। ये आप देख रहे हैं वो 3055 का बोर्ड है जो सबके पास होता है। उसमें मैंने थोड़ा चेंज किया है और उसके पास मेरे जो बेस्ट स्पीकर है जो सबसे बड़े हैं वो उसमें मैंने लगाए हैं। देखते हैं उसका साउंड कैसा आता है। बहुत महंगे स्पीकर है एंड मैं उसको घुमा के आपको दिखाऊंगा। ये बोर्ड में भी मैंने क्या चेंज किया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये बोर्ड में मैंने ये सारे काले ट्रांजिस्टर थे वो सबको चेंज करके बड़े बड़े ट्रांजिस्टर डाल दिए हैं और SL 100B के हैं वो डाल दिए उसके अंदर। उससे आवाज़ काफ़ी अच्छा हो गया है। इतना इम्प्रूवमेंट किया है। एम्पलीफायर सेक्शन में तो कोई इम्प्रूवमेंट कर सकते नहीं है। मैं अभी उसको दूसरे स्पीकर पर उसको बजा के आपको दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हो ये स्पीकर मेड इन ताइवान है, 4 ohms के हैं, 150 वॉट ऐसा कुछ पावर है उसका। मैंने चाइना से मंगवाए थे वो, यहाँ की वेबसाइट थ्रू ग्लोबल वेबसाइट है उस पर से मंगवाए थे मैंने। उसका मेरे वेबसाइट पर उसका सब डिटेल है, आप जाके देख सकते हैं ये मॉडल नंबर डाल के। ये मैं उसको ये 3055 पर उसको बजा के आपको दिखाऊंगा। अच्छे स्पीकर अच्छे ही होते हैं, महंगे होते हैं लेकिन वो अच्छे बनाते हैं। इसका मैग्नेट कितना बड़ा है देखो, बहुत बड़ा मैग्नेट है उसका। तो मैं उसको बजा के आपको दिखाऊंगा। अभी ये मैंने सेट कर दिया है। अब ट्रांजिस्टर चेंज कर दिए हैं। ये आप देखते हो 6 ट्रांजिस्टर मैंने चेंज कर दिए हैं। एम्पलीफायर सेक्शन में कोई हाथ नहीं लगाया। ये 12012 का 2 एम्पीयर का ट्रांसफार्मर प्योर कॉपर का बनाया हुआ है। और ये स्पीकर है, इसके ऊपर ये कागज़ पड़े हुए हैं। देख के कैसे डांस करते हैं वे आपको दिखाएंगे। ये मैं चालू करूँगा।
रखता हूँ। आपको ये चेंज और ये स्पीकर पसंद आए होंगे, कुछ कमेंट में लिखना। थैंक यू।